तो दोस्तों आज की गाड़ी हमारे पास ये होंडा की गाड़ी है और ग्रैंड आई10 की गाड़ी है। इसके अंदर जो कॉमन मसले आते हैं वो स्टार्ट ना होने के, तो वो मैं आज आपको इसमें वो बताऊंगा। ये आप देख सकते हो, यह है हमारा ये इग्निशन ऑन है। यहाँ पे इसकी ये चाबी की लाइट आनी चाहिए। अगर वो नहीं आ रही तो आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। चाबी की लाइट वो क्यों नहीं आ रही और इसके तो क्या रीज़न है और क्या वो जो आते हैं वो सारे मैं आपको इसी वीडियो में बताऊँगा। देखो यहाँ पे चाबी की लाइट नहीं आ रही, तो आपने इसको हम वो करेंगे। सबसे पहले वो स्कैन करेंगे और स्कैन करने के बाद ये आप देख सकते हो 22 मॉडल है, 2022 ग्रैंड आई10। ये होंडाई के अंदर सबके अंदर यही मसला कॉमन आता है। तो ये आप देख सकते हो, यहाँ पे हम IMO के ऑप्शन पे जाएंगे। IMO पे हम ये रीड फॉल्ट कोड देखेंगे तो ट्रांसपोंडर का कोड आ रहा है। मतलब ये है कि इसके साथ इसका चिप या चाबी किधर गिरी हुई है, या इसके चाबी के अंदर चिप नहीं है, या इसकी चाबी के साथ मैच नहीं है, तभी ये लाइट आ रहा है। ये आप देख सकते हो, ये इसकी चाबी है और ये यहाँ पे इसका मैं नीचे देखूँगा तो ये सामने इसका ये चिप नीचे गिरा हुआ है। तो ये आप देख सकते हो, अगर ये वाला चिप थोड़ा सा वो गिर जाए या थोड़ा सा ये हिल जाए तो तब भी आपका ये, अगर ये वाला लाइट नहीं आ रहा चाबी का, तो ये फिर आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। आप देख सकते हो, ये इसके अंदर ये चिप आता है, IMO का चिप आता है। ये चिप हमने यहाँ पे इसके अंदर इस तरीके से वो लगा लेना है, एग्जैक्ट तरीके पे हमने इसको लगा लेना है। लगाने के बाद हमने इसको यहाँ पे ये आप देख सकते हो अपनी जगह पे ये बिल्कुल ठीक होके लग गया। तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा और स्टार्ट करके भी बताऊंगा। ये आप देख सकते हो, ये हमने चाबी अंदर कर दी और ये इग्निशन ऑन करने के बाद ये देखो ये चाबी की लाइट यहाँ पे आ गई। अगर ये लाइट आ गई तो आपकी गाड़ी वो स्टार्ट होगी। ये आप देख सकते हो हमारी गाड़ी स्टार्ट होगी। तो इस तरीके से आप भी अपनी गाड़ी स्टार्ट कर सकते हो।